दोस्तों इस कौवे को एक ब्रेड का टुकड़ा मिलता है और वो उस टुकड़े को उठाकर एक पेड़ पर बैठ जाता है। तभी वहाँ से एक चालाक लोमड़ी गुजर रही होती है और वो कौवे के मुंह में ब्रेड का टुकड़ा देखकर वहीं रुक जाती है। कौवे के मुंह में टुकड़ा देख लोमड़ी के मुंह में पानी आ जाता है। तभी वो कौवे से टुकड़ा लेने के लिए उसकी तारीफ करने लगती है और वो कौवे से गाना गाने के लिए कहती है। लोमड़ी की मीठी बातों में आकर जैसे ही कौवा गाने के लिए मुंह खोलता है तभी उसके मुंह से ब्रेड का टुकड़ा नीचे गिर जाता है और लोमड़ी उस टुकड़े को उठाकर वहाँ से भाग जाती है और बेचारा कौवा अफसोस करता रह जाता है। दोस्तों इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।